आज हमारे शहर पटना में भारतीय वायुसेना की तरफ से जंगी जहाजों का अद्भुत नजारा देखने को मिला। तो आज सुबह जब हम दुकान जा रहे थे तो हमें याद आया कि आज तो पटना मरीन ड्राइव पर भारतीय वायुसेना की तरफ से एयर शो होने वाला है। तो हमने सोचा दुकान तो रोजाना जाना है, मगर यह खूबसूरत नजारा दोबारा देखने को मिले ना मिले तो फिर क्या था, पहुंच गए मरीन ड्राइव। मगर यहाँ पर तो पुलिस वालों ने हमको रोक लिया और कहने लगे अब यहाँ से आगे पैदल ही जाना होगा। तो क्या था, जब यहाँ तक पहुंच गए हैं तो शो देखकर ही जाएंगे। आज गर्मी भी जबरदस्त है, मगर वायुसेना का ये शो इससे ज्यादा जबरदस्त है और पैदल ही इस शो को देखने के लिए निकल पड़े। अब आप भी इस अद्भुत नजारे को एंजॉय कीजिए और कमेंट में जरूर बताइए कि हमारे देश की वायुसेना का ये शो आपको कैसा लगा।